सुखिया की खबर ने साडे अमरीका वाले बीजे का की बनया बई। अच्छा लग भी गया ओए नहीं रीसा तेरिया बई गल सुन साडे रहण दा की इंतजाम होया। देख बई साडे रहण दा इंतजाम किसे वधिया जे होटल च करियो और थानू ते पता है बई असी आ माड़े मोटे जे होटलां च नहीं रहिंदे। बाबा जी मेरा भी ध्यान रखियो थोड़ी कोई सेवा करने वाले चाहिए ना उत्थे कोई। ओ बई सुखे ओ यार जे कोई इंतजाम बनता है तो साधु का वीजा भी लवा दो। एवें किन्ने चिर तो मगर पिया ये भी बेचारा कर लू इस बहाने बाहरले मुल्कां दी सैर। बाबा जी संगत अच्छा मैं फिर गल करदा जी बलवंत सिंह तो बड़े चिर बाद गेड़ा मारिया। हां भाई हुण तू बड़ा बंदा हो गया ओए हुण तैनूं कित्थे याद आउंदी आ साडे वर्गे बाबियां दी। नहीं बाबा जी इदां दी कोई गल नहीं थोड़ी कृपा नाल कम ही इन्ना वध गया कि कई वारी तां सरासर दिन रोटी खाण दा वेल नहीं मिलदा। बाबा जी इन्हां लई तां पैसे ही सब कुछ हो गया हर वेले बिजनेस दीआं गल्लां इन्हां कोल तां हुण बच्चिआं लई भी कोई वक्त नहीं रहा। क्यों बई बलवंत सिंह आ बीबी कहिंदी है ये गल गलत है बई थोड़ा वक्त घर लई भी कढो। बाबा जी खुला खर्चा खानो दसो होर मैं की करा इना। बाबा जी कि पैसे या सब कुछ बच्चे इन्ना बिगड़ चुके हैं कि किताबां नु ता हाथ नहीं लाउंदे सारा सारा दिन टीवी देखते हैं ते आरोण ए ता पिछले साल ही रह गया। बाबा जी करो कोई कृपा ना ते फूको कोई मंत्र एवी पास हो जान सौरे किते। भाई अज दे जमाने विच इस टीवी दी बीमारी तो ਕੋਈ ਬਿਰਲੇ ਹੀ ਬਚਿਆ ਹੋਇਆ ਨਾਲੇ ਟੀਵੀ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਰੋਜ਼ ਵੇਂਦੇ ਆ ਰਾਤ ਨੂੰ। ਓਏ ਤੂੰ ਚੱਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਟੀਵੀ ਕਦੋਂ ਵੇਨੇ ਆ ਬਈ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਅੰਦਰ ਟੀਵੀ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ। ਹਾਂ ਹਾਂ ਬਸ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅੰਦਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ। ਓਏ ਇਹ ਤਾਂ ਸੌਰਾ ਅੱਧਾ ਪਾਗਲ ਹੈ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰਬੱਤੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ आ लो भाई अगरबत्ती एक अगरबत्ती तो खा के रोज सारे घर च कमाउणी है। हाँ जिस दिन बच्चों का पेपर होवे उस दिन इस अगरबत्ती की खुशबू दत्ते बिना नहीं भेजना। फिर देखियो सारा अगला पिछला पढ़िया याद आजू। जे बाबा जी पढ़िया नहीं तो फिर याद कित्थों आऊ। ओए साधू बीबा जी इत्थे तां बालियां मनोकामना पूरियां हुंदियां बस शरदा पावन दी गल है तुसी फिकर ला दियो। सानू तां बाबा जी दा रब वर्गा आसरा है। साडे लई तां बाबा जी तो उत्ते कोई भी नहीं साक्षात रब दा रूप ने। ओए भाई साधु लिया फिर जल्दी बोतल करिए ना भगतां दा कल्याण। सत बचन बाबा जी। बाबा जी पर मैनू आह अगरबत्ती दी तां खुशबू नहीं वधिया लगदी। नहीं नहीं काका बढ़िया होंदिया नहीं कही दा। लो बाबा जी लिया भाई।
ਲੈ ਵੀ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਅਸੀਂ ਇਸ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਮੰਤਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪਾਣੀ ਦਾ ਛਿੱਟਾ ਸਾਰੇ ਘਰ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਦੇਣਾ ਸਾਰੀਆਂ ਬਲਾਵਾਂ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ ਸਾਰੇ ਸੰਕਟ ਕੱਟੇ ਜਾਣਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ 'ਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਖਤਰਨਾਕ ਆਤਮਾਵਾਂ ਦਾ ਵਾਸ ਹੈ ਬੁਰੀਆਂ ਆਤਮਾਵਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬੰਨ ਲਿਆ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪੜ੍ਹਾਈ 'ਚ ਮਨ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਆਖਰ ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਬੰਨਿਆ ਕੌਣ ਹੈ ਮੇਰਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਕੋਈ ਬਾਹਰੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਆਉਣਾ ਘਰ ਦੇ ਹੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਕਿਤੇ ਪੜ੍ਹ ਨਾ ਜਾਣ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨਜ਼ਰਾਂ ਹੀ ਖਾ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੱਚੀ ਤਾਂ ਆਖਦੇ ਨੇ ਪਰ ਮੰਮੀ ਮੇਰਾ ਦਿਮਾਗ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਪਾਪਾ ਮੇਰਾ ਵੀ ਤਾਂ ਦਿਮਾਗ ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਆਖਰ ਕਿਹਨੇ ਬੰਨਿਆ ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜਾਣੀ ਜਾਣੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਾ ਤਾਂ ਦੱਸੋ ਉਹਦਾ ਨਾ ਨਾ ਬਈ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਇਹ ਭੇਦ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜੇ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਆਏ ਨਾ ਦੱਸਣ ਲੱਗ ਗਏ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰ ਤਾਂ ਕਲੇਸ਼ ਪੈਜੂ ਬਈ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਮਨੋਕਾਮਨਾ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ ਅਸੀਂ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਨਾ ਬੀਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਫਲਾਂ ਦੇ ਟੋਕਰੇ ਤੇ ਮਠਿਆਈਆਂ ਦੇ ਡੱਬੇ ਬਾਅਦ ਤਿਆਰ ਰੱਖੋ ਇਹ ਤਾਂ ਮਾਮੂਲੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਬਸ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਮੇਰ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਆਓ ਬੱਚਾ ਤੁਸੀਂ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲਓ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੋਂ ਆਜੋ ਆਜੋ ਜਿਉਂਦੇ ਰਹੋ ਭਾਈ ਲੰਬੀਆਂ ਉਮਰਾਂ ਮਾਣੋ ਅੱਛਾ ਭਾਈ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਆਰਾਮ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਰੁਕਣਾ ਤਾਂ ਰੁਕੋ ਨਹੀਂ ਉੱਧਰ ਜਾ ਕੇ ਜਲ ਪਾਣੀ ਛਕੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਹੋ ਗਈ ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਪਾਸ ਹੋ ਜਾਊਂ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਹੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜੀ ਭਰ ਕੇ ਟੀਵੀ ਦੇਖਿਆ ਕਰਾਂਗੀ ਕੇਵਲ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਰੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਮੰਮੀ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਡਾਂਟਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਪੜ੍ਹੋ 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 ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਹੀ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬੜੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੈ ਬੱਚੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿੰਨੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਨੇ ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਡਰਦੇ ਗੁਰ ਪ੍ਰਕਾਰ ਭਾਈ ਗੁਰ ਪ੍ਰਕਾਰ ਬੀਬਾ ਜੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏ ਆ ਲਓ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਲਓ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਰਿਹਾ ਕਰੋ ਭਾਈ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਰਿਹਾ ਕਰੋ ਬਾਬਿਆਂ ਕੋਲ ਭਲਾ ਹੋ ਜੂ ਸਤਿ ਵਚਨ ਬਾਬਾ ਜੀ ਚਲੋ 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 ਛੇਤੀ ਕਰ ਛੇਤੀ ਟਾਈਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਪੈਰੀ ਪੈਣੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਧਰ ਕਿੱਧਰ ਉਹ ਬਸ ਇੱਧਰ ਘੁੰਮਦੇ ਫਿਰਦੇ ਆ ਗਏ ਸਾਂ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੀ ਕਰ ਚੱਲੀਏ ਨਾ ਕਾਕਾ ਤੂੰ ਇੱਧਰ ਕਿੱਧਰ ਫਿਰਦਾ ਓਏ ਉਹ ਇੱਧਰ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਅਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਇਕੱਠੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਮੈਡੀਕਲ ਦੇ ਐਗਜ਼ਾਮ ਨੇ ਇਸ ਵਾਰ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੀ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਘਰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਭੋਲੇ ਹੋ ਐਵੇਂ ਇੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਸਿੱਧਾ ਜਾ ਕੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੋਂ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲਿਆਓ ਸਾਰੇ ਇਮਤਿਹਾਨਾਂ 'ਚ ਪਾਸ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਲੈ ਵੀ ਲਿਆ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਹੁਣ ਤਾਂ ਪਾਸ ਹੋਈ ਸਮਝੋ ਆ ਜੱਸੀ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਇਆ ਜੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਪੈ ਗਏ ਇਹ ਬਾਬੇ ਬੁੱਬੇ ਸਭ ਪਖੰਡੀ ਸਾਧ ਨੇ ਸਾਡੇ ਧਰਮ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਕਿਰਤ ਕਰਨੀ ਨਾਮ ਜਪਣਾ ਅਤੇ ਵੰਡ ਕੇ ਛਕਣਾ ਸਿੱਧੀ ਸਾਧੀ ਜੀ ਜੀਵਨ ਜਾਂਚ ਸਿਖਾਈ ਹੈ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਹੁਣ ਤੂੰ ਸਿਖਾਏਗਾ ਸਾਨੂੰ ਜੀਵਨ ਜਾਂਚ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਗੁਰੂਆਂ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿਚਲਾ ਗਿਆਨ ਹੀ ਸਾਡਾ ਗੁਰੂ ਹੈ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਮਨੁੱਖਤਾ ਨੂੰ ਰਾਹ ਪਾਇਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਆ ਰਾਹੋਂ ਭਟਕੇ ਫਿਰਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਰਾਹੋਂ ਨਹੀਂ ਭਟਕੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਵੀ ਪੜ੍ਹੀ ਦੀ ਹੈ ਤੇ ਨਿਤਨੇਮ ਵੀ ਕਰੀਦਾ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਕੋਲੋਂ ਬੇਮੁੱਖ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਗੁਰਪੁਰਬ ਵੀ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਕੋਲ ਆ ਹੀ ਗਏ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਗੁਨਾਹ ਕਰ ਲਿਆ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਕੇਵਲ ਪੜ੍ਹਨ ਲਈ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਹੀਂ ਭੇਦ ਭੇਦ ਬੁੱਝਿਆ ਪਾਵਣਾ ਇਸ ਭੇਦ ਨੂੰ ਫਿਰ ਕੋਈ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਤਾਂ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਨਾਮ ਜਪੋਗੇ ਤਾਂ ਸਭ ਆਪੇ ਸਮਝ ਆਜੂ ਨਾ ਤੂੰ ਹੁਣ ਇੰਨਾ ਸਿਆਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਮਤਾਂ ਦੇਏਗਾ ਤਾਇਆ ਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਸਿਆਣੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਪਰ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਗੁਰਮਤਿ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਉਲਟ ਹੈ ਦੇਖ ਕਾਕਾ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਰੱਖ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਨਾਲੇ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਬਾਬਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਧ ਘੱਟ ਕਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਘਰੋਂ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਗਰਜਾਂ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਰੱਥ ਬਖਸ਼ੇ ਤਾਇਆ ਜੀ
ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੁੱਲਿਆਂ ਨੂੰ ਰਾਹ ਪਾਏ। ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਇਹੋ ਅਰਦਾਸ ਹੈ। ਚਲੋ ਜੀ। बलवंत वीर जी नजर नहीं आ रहे। आज नगर कीर्तन है ना, मैं भी उत्थे ही आई हाँ, ते ओ भी मेरे नाल ही सी। थानू तो पता ही है, मिलन वाले दा तां उन्हां कोले अंत ही नहीं, ते घर पहुंचते भी उन्हां नूं अद्धा घंटा लग जांदा। होर बच्चे ठीक ने? कल परमजोत मिलिया सी। छोटा शरणजीत बीमार है, बस बीमारी खैड़ा ही नहीं छड़दी, हुण डॉक्टर ने ऑपरेशन दस दिता है। इन्ना छोटा बच्चा ते ऑपरेशन? जो वाहेगुरू नूं मंजूर। पहला काम बंद हो गया ते हुण बच्चा बीमार पिया, सारियां मुसीबतां कट्ठियां ही आ गईयां थोड़े ते। तां पता नहीं परमात्मा ने केड़ा इम्तिहान लैना तुहाडा। आ भाई करचान सिया, यार अज तेन नगर कीर्तन च नहीं वेख्या यार। अज आपां बड़ा वड्डा स्टॉल लाया सीगा, खुला प्रसाद वरत्या, चाह दा तां लंगर ही वखरा लाया सीगा। मैं तां संगतां दे स्वागत लई सेंट दी मशीन लाई सी, ओह किते सेंट वरदा सी, सारे पासे खुशबुआं ही खुशबुआं। आतशबाजी दी तां तूं गल ही ना पुछ। कोई चाह पानी पीता के नहीं? एक ट्रक तां सेबां दा ही वंडता, ते सारे नौजवान बच्चे सेब ऐं वरता रहे सी संगत नूं जिवें मीह पै रिहा होवे। एक बजुर्ग दी अख ते लग गया, ऐनक दा शीशा टुट गया, रंग च भंग पैणों बच गया। ओ की गल गुरचरण सिया, यार बड़ा उदास जिहा लगदा। वीर जी बेटा कुछ ज्यादा ही ढिल्ला हो गया। केड़ा छोटे वाला? हाँ छोटा शरण। हाँ मैं भी कहां, कल परमजोत मिलिया सी, मत्ता दिंदा सी सानू। वीर जी डॉक्टर ने ऑपरेशन दसिया, मैं तुहाडे कोल मदद वास्ते आया। यार गुरचरण सिया, मैं तो यार पैसा सारा ना नगर कीर्तन ते ला बैठा, संगतां दी सेवा उत्ते ला बैठा। हुण तां यार मेरे कोल फुट्टी कौड़ी भी नहीं, जे तूं मैनू पहलां दस्सिया हुंदा तां मैं शायद कोई इंतजाम कर दिंदा। वीर जी मैं तां तुहाडे कोल बड़ी आस नाल आया सी, रब दा दित्ता तुहाडे कोल सब कुछ है। यार क्यों शर्मिंदा करना है, तैनू कहता ना सारा पैसा मैं संगतां दी सेवा उत्ते ला दित्ता। गुरु ने तां कहा सी गरीब दा मूंह ही मेरी गोलक है, जरूरतमंद की मदद करना हर सिख का धर्म है। गुरपुरब मनाने भी मुबारक हैं, पर गुरुआ नाम जपण नू ही सब तो उत्तम कर्म दसिया, वो तो मैं तेनू कदे जपते वेख्या नहीं। गुरपुरब भी मनाओ, कदे ये भी वेख लो कि बाणी की कहती है। ना तू ही दस दे बाणी की कहती है। तुसी तो बस हर वेले ज्ञान ही कोटते रहने हो। बाणी कहती है नाम हमारे गुर की सेव, नाम हमारे पूजा देव, हर की टहल कमावनी जपिए प्रभ का नाम। जिहड़ा नाम जपदा उसका हिरदा ही परउपकारी हुंदा, दया नाल द्रव्या हुंदा, दया ही सिख का धर्म है, जिथे दया नहीं उथे सिखी नहीं। ओ जे तू एडा ही वड्डा सिख है तो फिर मेरे कोल की लैना है? ओ मैं तेरे कोल कोई भीख मंगन नहीं आया, मैं तो अपने पैसे लैन आया जेडे तू हड़प करी बैठा है। मैं बथेरा सबर कर लिया, जदों सारे पासों उम्मीद का पला लै गया तो मैं तेरे को आया, शायद तेरी मरी हुई जमीर जाग पवे। पर नहीं, इतने मैं ही गलत सा, मैनू तेरे को आना ही नहीं सी चाहिए, मैनू की पता सी इतने एक सिख के भेस में नकली सिख वसदा है। तो चंगा बाबा, असी तो भेख ही चंगे, आ गया वड्डा गुरसिख। मैं तो बच्चा बीमार किया दसो, आ जाते मूह चाके। जी कोई इंतजाम होया? भलीए लोके
गरीब जी मदद कौन करता? तुसी बलवंत वीर जी दे घर गए सी? गया सा। उन्होंने भी जवाब देता, कहिंदे सारा पैसा कल संगत दे खर्च हो गया। कोई नहीं डैडी, वाहिगुरु ते भरोसा रखो। आओ आपां नाम जपिए, अरदास करिए उस वाहिगुरु। जा तू मेरे वल है ता क्या मोह छंदा, तू सब कुछ मैनू सौंपया जा तेरा बंदा। लक्ष्मी तोट न आवे खाए खर्च रहंदा। वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु। पुत्र पहचानिया नहीं तेनू? मैं अंकल जी सिमर, तुसी मेरी बहुत मदद कीती सी। मेरी 10वीं ते 12वीं की पढ़ाई का जो खर्चा तुसी कीता सी, उस टाइम मेरे को दाखले लिए पैसे भी नहीं सी। आज मैं जो भी हाँ सब तुहाडी बदौलत है। ये अंकल मेरी पहली तनख्वाह है जिसते सिर्फ ताड़ा ही हक है। बाबा जी, आप जी का बच्चा इलेक्शन च खड़ा होया, देखियो कितने पिट्ठ ना लग जाए, कोई आशीर्वाद दियो बाबा जी। भाई बलवंत सिंह, जदों तू साडे कोल आ ही गया ना फिर पिट किवें लग जू? हाँ एक गल जरूर है भाई, जितण तो बाद कि सानू ना भुल जी। नहीं बाबा जी, ऐदा किदा हो सकता है, तुहानू भुल के किधर जावांगे? भाई कुर्सी का नशा बड़िया बड़िया दे मन डुला दिंदा। ना बाबा जी ना। नाले काका जी, हुण तां बाबें दी इज्जत दा सवाल आ। जा फते हो चंगा। गुरु रूप साध संगत जीओ, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। गुरु रूप खालसा जीओ, जिवें कि तुसी जानते हो कि साडी सिख कौम दिनों दिन पतन वाल वधदी जा रही है। हर नौजवान बच्चा केसां दी बेदबी करके गुरु तो बेमुख हुंदा जा रहा है। सो गुरु रूप साध संगत जीओ, तुहानू गुरु दा वास्ता है। मैं तुहाडे अगे हथ जोड़ के अर्ज करदा हाँ कि सूझवान सिखां नू अगे लियाओ, उहनां नू जिताओ। एक बार इस निमाणे सिख नू मौका दिओ ता जो संगत दे पैसे दी सही वरतों हो सके ते डुबदी कौम नू बचाओ। सरदार बलवंत सिंह जी शान जिंदाबाद। सरदार बलवंत सिंह जी शान जिंदाबाद। सरदार बलवंत सिंह जी शान जथेदार जी। दूसरी पार्टी वाले एक एक वोटर नू स्वेटर वंड के गए आ, जे तुसी कंबल ना वंडे ਤਾਂ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਇੱਕ ਵੀ ਵੋਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ। ਓਏ ਡੀਕੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਜ਼ਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਰ ਡਿਮਾਂਡ ਪੂਰੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਓਏ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਯਾਰ, ਅਸੀਂ ਹਰ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਇਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤਣੀ ਹੈ। ਓਏ ਇੱਕ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਦੋ ਦੋ ਕੰਬਲ ਵੰਡੋ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਯਾਰ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦਾ ਧਿਆਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਭਾਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਹੋ ਜੂਗਾ। ਫਿਰ ਤਾਂ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਮੇਰੀ ਜੀ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਵੋਟਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾਊ। ਵਾਹ क्या सीखी है अंकल जी, ये गर्मी च स्वेटर ते कंबल क्यों वंडे जा रहे हैं, ये की भेद है? गर्मी च स्वेटर ते कंबल पाऊ कौन? ओए पोलियो, ये तो इन्हां दे कोड वर्ड है। स्वेटर का मतलब है अधी आ शराब का, ते कंबल का मतलब है पूरी बोतल शराब दी। जदों तक वोटां नहीं पैनियां, आ अमलियां दी तां चांदी ओ चांदी है। हे गुरु, तू एहो जे सिख तां नहीं सी बनाए। गुरु घरां दी सेवा संभाल ली, शराबां वंडियां जा रहियां ने, शर्म आउंदी इहनां नूं देख के। हुण तू ही कोई कला वरता तां जो असीं सिख होण ते माण कर सकीए। ए बाबे बुब्बे सब पखंडी साध ने। बलवंत सिंह, तू अकाल पुरख तो बेमुख हो के उस पखंडी बाबे पिछे लग गया रहा। वेख ले, चोण भी हार गया
बच्चे भी फेल करवाए, सारा पैसा भी बर्बाद हो गया। हले भी संभल अनकाए रातड़िया, वाट मेरे मन नु शांति बख्श सच्चे पातशाह, मेरे गुनाह बख्श सच्चे पातशाह, जेड़े मैं धर्म दे नाते पाप कीते ने उन्हां पापां तो मैनू मुक्त कर दे सच्चे पातशाह। पातशाह जैसा बालक पाए सुबह लाख अपराध कमावे, कर उपदेश छिड़के पा पाती और पिता गाली लावे, और पिता गाली लावे। परमानस्या इस शांति तेनू नाम चपिया ही मिलनी है। मैं किवे नाम जपा, मेरी इन्नी अवस्था नहीं, मेरी इन्नी समझ भी नहीं, मेरे मन नु शांति बख्शो। बलवंशिया नाम जपण वालिया की संगत कर, देख उन्हां दे हिरदे कितना खिड़े पए ने, वो गरीब होके भी किन्ने सुखी ने। सच्ची कह सक डिठा सब संसार, सुख ना नाम बिन। मैं नाम जरूर जपांगा, मैं ऐसी संगत लभांगा, संगत विच जाके तेरा नाम जपांगा सच्चे पातशाह, तेरा नाम जपांगा। वीरा मैनू बख्श ले, मैं तो भुलूंगी नहीं। मेरे लिए की कर रहे हो? मैं तुहाडे तो छोटा हां, क्यों मेरे सिर ते भार चढ़ा रहे हो? सानू भी उत्थे ले चलो जिथे नाम जपया जांदा होवे। ताया जी सानू किते जाण दी कोई लोड़ नहीं, बाणी विच लग गया कि साडा गुरु है। असल विच साडी कौम नाम रूपी धुरे तो टुट चुकी है, असं सब कुछ करते हुए भी अंदरों खाली हाँ, अशांत आ। पुरातन सिखी नाम से ही तो खड़ी सी, उदों नाम के अखाड़े सकते सन, ताही तो वो लोग इन्नी उच्च करने वाले सन। आओ आप सारे नाम जपो। Say it, boy.